तो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम पता करने वाले हैं अगर मेरे मोबाइल में साउंड सिस्टम कम हो जाता है तो उसे सही तरीके से ठीक कैसे करें एंड साउंड सिस्टम को कैसे बढ़ाएं। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। मोबाइल के सेटिंग्स में आने के बाद आपके मोबाइल में कुछ इस तरीके का ऑप्शन होगा, साउंड एस वाइब्रेट। उस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जस्ट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ फर्स्ट सेटिंग मिलाना है। रिंग पे होना चाहिए, वाइब्रेट और साइलेंट नहीं होना चाहिए। वाइब्रेट ऑन, रिंग पे होना चाहिए। एंड यहाँ लाइव कैप्शन पे आना है। लाइव कैप्शन पे आने के बाद आपके मोबाइल में देख लेना यूज़ लाइव कैप्शन। अगर इस तरीके से होता है तो आपका यानी साउंड अपने आप कम होगा, साउंड अपने आप ज़्यादा होगा। इस तरीके से आपके मोबाइल में होगा। यानी मेरा वॉल्यूम टोटल 300 है, तो आप देख पा रहे होंगे। तो मेरा यहाँ मोबाइल में काफ़ी ज़्यादा साउंड है, तो मैंने इसी सेटिंग को ऑन किया। अब मैं दिखाता हूँ आपको इसको बंद करके कि मेरे मोबाइल में वॉल्यूम कितना कम होता है। एंड जस्ट इसे ऑन करने के बाद देख सकते हैं धीरे धीरे ऑन होने लगा। एंड अब 300 नहीं गया, देख सकते हैं। और इसे मैं जैसे ही ऑन करूँगा 300 चले जाएगा। एंड ऐसे मैंने ऑन किया, देखो 300 आ गए। और जैसे ही इसको मैं बंद करूँगा वैसे ही कम हो जाएगा, देख सकते हैं। अपने आप ये ऑटोमेटिक सिस्टम है। एंड इतना करने के बाद अब यहाँ देख सकते हैं लैंग्वेज। आपको यहाँ जो भी लैंग्वेज ऐड करना है वो कर सकते हो। एंड आगे की ओर बढ़ते हैं। एक्सप्रेस कैप्शन एंड हाइड प्रोफेक्शन, लाइव कैप्शन, ये सब ऑन होना चाहिए। यहाँ आने के बाद आपको अपने मोबाइल में डोंट टू नॉट डिस्टर्ब वाले ऑप्शन पे देख लेना, ये सब बंद होना चाहिए। अगर कोई भी ऑन हो तो डोंट टू नॉट डिस्टर्ब पे, मतलब होता है ना कि कई बार कि आप अपने मोबाइल में किसी का कॉल आता है तो डिस्टर्ब हो जाते, तो इसीलिए इसको बंद कर देते हो तो उसका साउंड ही कम आता आपको, ताकि डिस्टर्ब ना हो। और इसे बंद रखने के बाद आपके मोबाइल में फुल साउंड आएगा। एंड इसको देख लेना, सिचुएशन आपका ऑफ होना चाहिए यानी साइलेंट 10 और 7 के बीच में। इतना होने के बाद इसको बंद कर देना है। एंड यहाँ पे आना है, इसको भी देख लेना है सही से। और वॉल्यूम बटन फाउंड्स, इसको तो क्लियरली आपको मीडियम वॉल्यूम पे रखना है, रिंगटोन वॉल्यूम पे नहीं। क्योंकि मीडियम पे रखने के बाद ये आपका वॉल्यूम सही देगा और रिंगटोन पे रखने के बाद ये कम देगा। एंड देख सकते हैं यहाँ आने के बाद मोरो साउंड ऑप्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और ये सब ऑन होना चाहिए। ये सब ऑन होने के बाद आपके मोबाइल में इतना सारा वॉल्यूम देगा। अगर नहीं हुआ तो आपका मोबाइल में कम वॉल्यूम देगा। एंड लॉक स्क्रीन साउंड एंड स्क्रीन साउंड, डिलीटेड साउंड एंड फिंगरप्रिंट एनफिट साउंड, वो भी आपको ऑन करना है तो कर सकते हो। टच साउंड, उसको भी आप ऑन कर सकते हो। अब देखो मैं इसे जैसे ही बंद करूँगा वो टच साउंड आवाज़ करेगा, एंड देख सकते हो। एंड अब मैं इसे बंद करने के बाद ये ऑन, देख सकते हैं ये चालू नहीं करेगा, सिर्फ वाइब्रेट करेगा। एंड सो इसको करने के बाद यहाँ थोड़ा सा बैक आना है। एंड यहाँ आप लोग देख सकते हैं रेड्यूस नोटिफिकेशन फीडबैक, एंड ये सब आपके मोबाइल में शो होना चाहिए। अगर नहीं है तो नोटिफिकेशन हिस्ट्री पे आना और इसको बंद कर देना है। सो आई होप कि इस वीडियो में आपको इतना पता चल गया होगा कि अगर आपका मोबाइल का साउंड कम आता होगा तो आप अपने मोबाइल का साउंड बढ़ा और घटा भी सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय।